बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं प्यारे प्यारे व्यूवर्स? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। विंटर का सीज़न आ गया है और ऐसे में हर घर में कुछ ना कुछ कफ, फ्लो या थ्रोट या कंजक्शन की प्रॉब्लम चल रही है। तो मैंने सोचा कुछ आज रेसिपी शेयर करने के बजाय ये आज मैं बना रही थी बच्चों के लिए, तो जो है मैंने कहा आपके साथ शेयर करूं। तो आइए, ये 3 चीज़ें घर में हर घर में होती हैं जिससे हम बहुत आसानी से ये चीज़ बना सकते हैं। जो रेमेडी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इसमें मैंने ये जिंजर ले लिया है एक चॉप किया हुआ, उसमें से 1 स्पून मैंने अदरक निचोड़ के निकाल लिया है। आपके सामने किस तरह निकालना है मैंने आपको बता दिया है। इसमें 1 स्पून मैंने हनी शामिल कर दिया है। अब मैं इसको अच्छी तरह वेल मिक्स करूँगी। ये आपके कफ में बहुत फ़ौरन अफेक्ट करेगा और जो है फ़ौरन जो है फ़ायदा देगा। सिर्फ ये 2 मिनट में आप बहुत ज़्यादा खांसी में आप ये दे सकते हैं और फटाफट बन जाएगा। ठीक है, एक तो ये हो गया। अब मैं दूसरी रेमेडी की तरफ आती हूँ। 1 कप मैंने वाटर ले लिया है। इसमें ही यही चॉप किया हुआ जिंजर जो मैंने इसमें से रख निकाला था, मैं यही शामिल कर रही हूँ। अब मैं इसको थोड़ा हीट पे पकाऊंगी। 1 मिनट में ये बॉयल हो गया है। इसको थोड़ा सा बॉयल करने के बाद अब मैं इसको कंटेनर में डाल दूंगी। आप अगर चाहें तो इसको इस पॉइंट पे छान भी सकते हैं, लेकिन मुझे जिंजर पसंद है। जिसको जिंजर पसंद है आप उनको इसी तरह दें, ये चबा के खाने में भी फ़ायदा होगा। एक सिनेमन स्टिक मैंने इसमें डाल दी है और 1 स्पून में इसमें हनी शामिल कर रही हूँ। आजकल बी हनी बहुत फ़ायदा कर रहा है, मैंने इसमें बी हनी शामिल किया है। अब मैं इसको थोड़ी देर ढक के रख दूंगी, क्योंकि सिनेमन स्टिक को मैंने बॉयल में नहीं डाला था, तो ये थोड़ा सा अपना असर छोड़ेगी इसमें। और इसको मैं 5-10 मिनट्स के लिए रख दूंगी। अब हम तीसरी रेमेडी की तरफ आते हैं। ये मैंने कुछ चॉप की हुई जिंजर ले ली है, जिसके थोड़े से क्यूब्स की शक्ल में मैंने काट लिया है जिंजर को। और सॉल्ट मैंने लिया है। ये फ्राई पैन में मैंने जिंजर डाल दी है। हल्का सा पानी ड्रायर होगा जैसे ही जिंजर का, मैं इसमें सॉल्ट शामिल कर रही हूँ। 2-3 स्पून मैंने इसमें सॉल्ट शामिल कर दिया है। बस अब मैं इसको बिल्कुल हल्के हल्के ड्राई करने लगूँगी। तब मैं 15 से 20 मिनट्स लगते हैं इसको ड्राई करने में। सॉल्ट हमारा ब्राउन हो गया है और ये जल भी जाएगा, बिल्कुल ब्लैक भी हो जाएगा, कोई ऐसी बात नहीं है। जो सॉल्ट हमारे जिंजर को कोटेड कर लिया है, बस हमें उतना ही चाहिए। और जो जल जाए उसकी हमें नहीं ज़रूरत। बस ये बिल्कुल ड्रायर हो गया और अच्छी आवाज़ें आ रही हैं पैन से ड्रायर की। तो जो है बस ये अब मैं इसको नमक से हटा के निकाल लूँगी। बस इसको इसी तरह आप नमक से हटा के, जो नमक जल गया है उसे अलग करके निकाल लें। बस ये रेडी है। अब इसको ठंडा होने पे मैंने इसको एक कंटेनर में डाल दिया है। या आप बना के सर्दियों में रख सकते हैं, जब भी किसी को बहुत ज़्यादा कंजक्शन हो या बहुत ज़्यादा थ्रोट हो तो या खांसी हो, तो ये एक पीस निकाल के मुंह में रख लें, तो इससे बहुत फ़ायदा होगा। ये 3 रेमेडी मैंने आपको बताई है। तो
ये आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना और इसको ज़रूर ट्राई करना। ये बहुत इफ़ेक्टिव रेमेडी है और घर में ये चीज़ें बहुत बआसानी दस्तयाब होती हैं। तो कैसी लगी मेरी रेमेडी और मेरे कमेंट्स में आप ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। शेयर करेंगे तो लोगों को पता चलेगा। सर्दियों में हर किसी को ये प्रॉब्लम होती है। मुझे इजाज़त दीजिए अब। अल्लाह हाफिज़।